दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे टोरेक्स जूनियर सिरप के बारे में। दोस्तों यह टॉर्क कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग बच्चों के सूखी खांसी या एलर्जिक खांसी या फिर बंद नाक की स्थिति में दिया जाता है। बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो इसका फिक्स डोज आपको डॉक्टर बताएंगे आपके तबीयत के अनुसार, लेकिन एक आइडियल डोज होता है कि आप इसको दिन में 2 से 3 बार 55 ml दे सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों इसको देने के बाद अगर आपके बच्चे का सर दर्द हो या पेट में मरोड़ हो, ऐंठन हो या पतला दस्त हो तो इसको लेने तुरंत बंद करें और अपने डॉक्टर से जाकर मिले। बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका अभी 60 ml का बॉटल जो है आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से 90 रुपये के रेट में देखने को मिल जाएगा। धन्यवाद।